इस कफ सिरप की फैक्ट्री लोकेटेड है तमिलनाडु के कांचीपुरम में। कंपनी का नाम श्रेयसन फार्मास्यूटिकल्स। और जांच में पता चला कि श्रेयसन फार्मास्यूटिकल्स में मैन्युफैक्चरिंग के नाम पर मजाक हो रहा था। नो क्वालिटी कंट्रोल, कंटामिनेशन एंड लैप्सेस इन इंस्पेक्शन। रिपोर्ट्स के मुताबिक वहाँ कोई प्रॉपर क्वालिटी टेस्टिंग नहीं होती थी। जो रॉ मटेरियल इस्तेमाल हो रहा था उसमें ही डीईजी की मिलावट थी। प्रोपलीन ग्लाइकॉल, जैसे मैंने पहले बताया, एक आम इंग्रेडिएंट है कफ सिरप्स में, उसकी जगह सस्ते और जहरीले डाइथिलीन ग्लाइकॉल का इस्तेमाल किया गया।